हेलो गाइस, सो वेलकम टू माय चैनल। तो अभी शुरू करने वाले हैं आप लोग का डिमांड चैलेंज। तो बहुत दिन हो गया है मैं डिमांड चैलेंज नहीं दे पाती हूँ क्योंकि थोड़ा प्रॉब्लम है, इसीलिए। तो चलो आज मैं डिमांड चैलेंज लेके आ गई हूँ। तो मैं कंफर्टेबल होकर थोड़ा सा बैठ जाती हूँ। ओके, आई होप आप लोग भी कंफर्टेबल हो। और गाइस कितना साउंड हो रहा है, बैकग्राउंड साउंड ऑप्शन नहीं है गाइस। आप लोग का अगर वीडियो मुझे रिकॉर्ड करना है तो मुझे यही साउंड पे करना पड़ेगा। देख रहे हो आज वैसे भी संडे है ना, तो बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा है क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है, बहुत ज़्यादा मेन रोड का पास है तो हमारा, इसीलिए। तो मैं बाल मेरा पूरा भीगा हुआ है गाइस, क्या करूँ, ऑप्शन नहीं है। ठीक है, चलो मैं स्टार्ट करती हूँ। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी। तो आज मैं आप लोग थंबनेल देख के पता ही चल जाएगा कि मैं क्या वीडियो बनाने वाली हूँ। वो भी रिक्वेस्ट वीडियो है, डिमांड वीडियो है। तो मैं यहाँ पे ले ली हूँ टिशू पेपर तो चाहिए मस्ट, एंड ये ले ली हूँ मैं एयर क्लीनिंग का स्टिक्स। ठीक है, तो देखो मेरे को दिखाई दे रहा है क्या पता नहीं, थोड़ा सा कैमरा को ऐसे करती हूँ। ओके, आप भी दिखाई दे रहा है ना। तो चलो वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं ना गाइस। तो आज गाइस बताना मेरे को कैसा लग रहा है। तो थोड़ा ये जो है थोड़ा सा मतलब बाल पूरा भीगा हुआ है, ठीक है, इसीलिए मैं बाल को कंघी नहीं किया हूँ। इधर से स्टार्ट कर रही हूँ मैं, ठीक है। चलो सो रेडी 1 2 3। तो आज बनाने वाली हूँ मैं स्नैजिंग वीडियो। तो ये भी रिक्वेस्ट वीडियो, बहुत बार रिक्वेस्ट वीडियो हो चुका है, कमेंट आ चुका है, तो इसी वीडियो पे आज बनाती हूँ। फिर नेक्स्ट आप लोग कमेंट करते रहो, मैं नेक्स्ट वीडियो आप लोग को बताती रहूँगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ओके, रेडी 1 2 3। नशा लग रहा है, नशा लग रहा है। आके आके चले गया। बहुत हवा दे रहा है। लगातार आ रहा है।
उधर आ चुका है। तो अभी लास्ट ट्राई। तो चलो गाइस, बहुत ऐसा करने से गाइस नाक में बहुत दर्द होता है। तो चलो, ये किसका स्नैचिंग वीडियो था, रिक्वेस्ट था, कमेंट करना। और मेरा आज का बैकग्राउंड देखो कैसा कर रहा है नाक में, तो कमेंट में बताना ज़रूर। चलो, और पार्ट 2 चाहिए तो वो भी कमेंट करना। बाय बाय, टाटा।